Hi guys, welcome to my new video and welcome to my channel. So आज हम लोग Lenovo ThinkPad T14 और 12 जनरेशन जैसा कि आप देख सकते हो T14 Gen 3 12 जनरेशन इसे अपग्रेड करना है हमें। और ये बाय डिफ़ॉल्ट 16GB 512 SSD में आता है, हमें इसे अपग्रेड करना है 32GB 1TB SSD। सो हम बॉक्स को ओपन करते हैं। हम और देखते हैं कि लैपटॉप के बॉक्स में क्या क्या आता है। सो पहले है ये पावर केबल और अडेप्टर, जैसा कि आप देख सकते हो ये है इसके बॉक्स के साथ यूके प्लग में। ठीक है, ये है इसकी अडेप्टर और ये है इसका पावर कॉर्ड। इसे साइड में रखते हैं। कुछ यूज़र मैनुअल है, बॉक्स को भी साइड में रखते हैं। ये है फोर्टीन इंच Lenovo ThinkPad Gen 3 12 जनरेशन Core i7। ठीक है, अब हम इसे ओपन करते हैं अपग्रेड करने के लिए। अपग्रेड करने से पहले थोड़ा हम इसके स्क्रूज़ की पोजीशंस देखते हैं। ये है इसके स्क्रूज़ की पोजीशन 1 2 3 4 5 6 7, टोटल 7 स्क्रूज़ है। सो अब हम स्क्रूज़ ओपन करके इसे फटाफट अपग्रेड करेंगे थिंकपैड में। और कुछ अदर लैपटॉप्स में स्क्रू पूरे रिमूव नहीं होते, वो लूज़ करके उन्हें बस ऐसे ही छोड़ना रहता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो। हमने सारे स्क्रू हमारे ओपन कर दिए और बहुत इजीली ओपन होता है। जो इसका बैक पीछे का जो बैक जो लॉक होता है ना बैक पैनल का, ये देखिए हमने इसे रिमूव भी कर दिया। अब बाय डिफ़ॉल्ट 16GB है और इसमें जैसा कि आप देख सकते हो ये एम्प्टी है। तो जो Lenovo के जो मॉडल्स होते हैं थिंकपैड और थिंकबुक और मोस्टली सारे Lenovo के जो मॉडल्स होते हैं इनमें ऑनबोर्ड रैम होता है, जो मदरबोर्ड के बैक साइड होता है। तो वो 16GB है और ये 512GB SSD है। और जो Lenovo ThinkPad E14 है, जो E14 और E15 12 जनरेशन, उसमें जो SSD का साइज़ है वो इतना ही रहता है। लेकिन अभी इसमें M.2 तक की साइज़ का हम अपग्रेड कर सकते हैं और हमें वही अपग्रेड करना है। ये हमने 512GB SSD रिमूव किया और ये है क्रूशल की 1TB की SSD क्लास 3। ठीक है, जैसा कि देख सकते हैं ब्रांड न्यू SSD है। ये हम ये हमने इसमें SSD अपग्रेड किया और ये रहा हमारा 16GB का क्रूशल का DDR4 रैम
3200 स्पीड में। इसे भी हम अपग्रेड करते हैं हमारे लैपटॉप में और देन लैपटॉप को फिर से पैक करके क्लाइंट को हमारे दे देंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें एक ही चैनल है मेमोरी का और 16 GB डिफ़ॉल्ट है। तो मैक्स टू मैक्स इसमें 48 GB तक अपग्रेड हो सकता है, या तो ये इसमें 4 GB ऐड करेंगे तो 28 GB रैम, 8 GB ऐड करा तो 24 GB, 16 GB, 32 GB एंड 32 GB DDR4 आपने अगर इसमें अपग्रेड किया तो वो 48 GB टोटल मेमोरी हो जाएगी इसकी। तो अप टू 48 GB आप Lenovo ThinkPad Gen 3 को अपग्रेड कर सकते हो। ठीक है, ये हमने बंद कर दिया, ये हमारा अपग्रेड हो चुका है। अब हम इसे पैक करते हैं अगेन। ये जो प्रेस कर रहा है थोड़ा, तो इससे जो उसके जो इंटरनल जो लॉक्स होते हैं बैक पैनल के वो लॉक हो जाते। ये हम थोड़ा सा ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना कभी भी स्क्रू फिट करने में, नहीं तो वो उसका जो ऊपर का ये होता है जो वो घस सकता है। तो थोड़ा जेन्युइन सा प्रेस करके छोड़ देना है ताकि नेक्स्ट टाइम हमें कुछ अगर अपग्रेड करना हो तो वो ओपन हो प्रॉपर। इसको डैमेज नहीं होना चाहिए, इसका हमेशा ख्याल रखना। ठीक है, ये है हमारा Lenovo ThinkPad T14 सीरीज़ 12 जनरेशन i7। ये हमने अपग्रेड किया अभी वीडियो में। चलिए इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करिए। ठीक है, चलिए गुड नाइट, टेक केयर।